ऐसे मशीन जो काम को बहुत फास्ट करती है। फर्स्ट, अब जरा इस मशीन को देखिए जो खेतों में लगी घास को बहुत ही आसानी से साफ कर देती है, जिससे किसान भाई की समय की बचत होती है। सेकंड, पेड़ों को काटने में बहुत ज्यादा टाइम लगती है, पर अब इस मशीन को देखिए जो पेड़ों को गाजर मूली की जैसे आसानी से काट देती है और पेड़ों को उठाकर ट्रॉली में लोड भी कर देती है। थर्ड, अभी जरा इस क्षणदार कचरे उठाने वाली मशीन को देखिए जो कचरे की ढेर को बहुत ही आसानी से उठा देती है। ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।